मेरे पास है ये प्यारा सा मयूर। और मेरे पास है लकी मैन। और मेरे पास है ये लोहे का तार। अरे पागल बुड्ढे, ये क्या कोई खेलने की चीज है? पहले जा हमारी तरह कोई खिलौना लेकर आ। अरे यार, आज रवि ने मेरे बेइज्जती करके भगा दिया है, क्योंकि मेरे पास कोई खेलने की चीज नहीं है। इसलिए आज मैं भी घर पे अपना खुद का खिलौना बनाऊंगा और उस घमंडी रवि को दिखा दूंगा। और मैं जानता भी नहीं था रवि इतना घमंडी निकलेगा। वैसे दोस्तों एक बात कहूँ, लोग मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब भी नहीं करता है। प्लीज दोस्तों इस बार लाइक सब्सक्राइब कर देना। अरे वाह दोस्तों, ये देखो मैंने कितना अच्छा ड्रैगन बनाया है। ये ड्रैगन आप तो मैं रवि को दिखाने जाऊंगा। अरे ये देख घमंडी रवि, मेरे पास कितना बड़ा खिलौना है। अरे वाह दादू, ये तुमने बनाया?